हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल आयुर्वेद फॉर वर्ल्ड में। दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ ठंड, सर्दी और जुखाम के बारे में। लोग अक्सर इससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि मौसम बदल रहा है और हर इंसान को सर्दी, जुखाम और बुखार का संक्रमण हो रहा है। अब धीरे धीरे मौसम बदलने लगा है। सुबह और शाम को हल्की ठंड होने लगती है। मौसम में हो रहे इस बदलाव की वजह से कई सारे बैक्टीरिया और वायरस एक्टिव हो गए हैं। इसकी वजह से लोगों को खांसी, जुखाम जैसी परेशानी हो रही है। खांसी, जुखाम या ये इन्फेक्शन तेज़ी से एक दूसरे से व्यक्ति में फैल जाता है। कुछ लोगों को खांसी, जुखाम के साथ हल्का बुखार भी हो जाता है। इस तरह के लक्षण वायरल बुखार के होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को ये सब लक्षण दिख रहे हैं तो इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। वायरल बुखार की वजह से शरीर का तापमान बढ़ने लगता है। इस दौरान कुछ लोगों को शरीर में दर्द भी होता है और हल्की ठंड भी लग सकती है, जिससे नाक बहती है और खांसी आती है। अधिकतर मामलों में खांसी हल्की रहती है, लेकिन सिर में तेज़ दर्द होता है और नाक बहने लगती है। ये सब लक्षण वायरल बुखार के संकेत होते हैं। अगर आपको भी यही दिक्कत है, ठंड लग रही है, सिर में दर्द है, आपकी नाक बह रही है, तो आप इसे हल्के में न लें, अपना इलाज करें। तो दोस्तों, इलाज क्या है, आइए चलिए जानते हैं। बहुत ही मुनासिब इलाज है दोस्तों। सिर्फ आपको करना क्या है, आपको गोदामती भस्म लेनी है बैद्यनाथ वालों की। जी हाँ दोस्तों, गोदामती भस्म लेनी है आपको बैद्यनाथ वालों की। आपको कहीं भी ये यूनानी मेडिकल स्टोर पे कहीं भी आपको मिल जाएगी। ये आपको गोदामती भस्म लेकर आना है और चावल के दाने के बराबर आपको सुबह शाम पानी के साथ में खाना है। अगर आपने कर लिया तो आपकी ये नाक जो बह रही है या फिर आपको पुराना नज़ला है, खांसी, जुखाम कितनी भी पुरानी हो, ये आपको हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। तो दोस्तों, एक बार ज़रूर इसे आजमाइएगा। या फिर दोस्तों, अगर आप किसी भी बीमारी के बारे में सलाह लेना चाहते हैं या फिर बनी बनाई दवा किसी भी प्रकार की हमसे लेना चाहते हैं या फिर गुप्त रोग का इलाज हमसे कराना चाहते हैं, तो आप हमारा नंबर स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमसे बात करके मंगवा भी सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर एक अगली वीडियो के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद।